अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो जो है वो 3 पाउंड डॉल केक के बारे में है और इसी के बारे में मैं आपको कुछ टिप और ट्रिक्स बताऊंगी कि आप किस तरह से 3 पाउंड का जो है वो डॉल केक तैयार कर सकते हैं। इसके लिए जो है वनीला स्पॉन्ज बेक किया गया है। वनीला स्पॉन्ज की लेयरिंग करके इसके अंदर मैंने व्हिपिंग क्रीम जो है वो ऐड की है। आप चाहें तो इसको जो है वो सोक कर सकते हैं मिल्क के साथ, या फिर थोड़ा सा पानी लेकर उसके अंदर चीनी को मिक्स कीजिए और शुगर सिरप के साथ भी आप इसको जो है वो कर सकते हैं। इससे जो है ना वो बहुत ही मॉइस्ट सा बन जाता है और खाने में भी बहुत मज़े का लगता है। ठीक है, तो लेयरिंग के अंदर आपने इस तरह से व्हिपिंग क्रीम को ऐड कर लिया है और इसकी बिल्कुल हल्का सा क्रम्ब कोट करेंगे हम। चूँकि उसके ऊपर रोज़ेट बन जाएंगे तो उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा हैवी क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं है। एक तो ये टिप है आपके लिए कि जब भी आप बाहर का आपको डिज़ाइन हैवी बनाना हो तो फिर आप सिर्फ क्रम्ब कोट करेंगे, उसके ऊपर कोई भी हैवी क्रीम नहीं लगाएंगे, वरना पहले क्रीम से इतना ज़्यादा भर देंगे ऊपर और क्रीम लगेगी तो बहुत ज़्यादा क्रीमी सा हो जाएगा। ठीक है, आप क्रम्ब कोट करके इसको फ्रिज में रखिए। तकरीबन आधे घंटे के लिए एटलीस्ट ज़रूर रखें, उससे ये है कि वो बहुत अच्छे तरीके से क्रीम सेट हो जाती है। फिर ये जो मैंने रोज़ेट बनाए हैं ये 1 एम नोज़ल को यूज़ करते हुए बनाए हैं। एक और टिप है जो कि मैं आपको इस वीडियो में टिप्स ही बता रही हूँ। तो टिप ये है कि जब आप कलर्स को मिक्स करते हैं तो क्रीम को बीट करने के बाद कलर मिक्स करें। पहले से लिक्विड कलर आपने शामिल नहीं करना, वरना उससे क्रीम बहुत रनी हो जाएगी और वो फिर स्टिफ नहीं बनेगी। ठीक है, तो उसके बाद जो है वो इसमें मैंने डॉल जो है वो लगा दी है और डॉल का जो ड्रेस बनाया है वो बिल्कुल छोटी सी बारीक वाली जो है ना वो स्टार नोज़ल के साथ बनाया है। उसका कोई प्रॉपर नंबर तो नहीं है, वरना मैं ज़रूर बता देती। उसके बाद इसके ड्रेस को और एलिगेंट लुक देने के लिए जो है ना वो छोटे सिल्वर कलर के पर्ल्स थे, मैंने वो ऐड कर दिए हैं। तो ट्रे के ऊपर मैसेज लिखिए और देखिए कितना खूबसूरत सा डॉल केक तैयार है। आई होप कि आपको पसंद आया होगा।